गाइस आजकल की गर्मी को देखते हुए यदि किसी व्यक्ति को दिन भर पानी ना मिले तो गाइस आप लोग समझ सकते हैं कि उस शख्स का क्या हाल होगा। गाइस फिर भी हम लोग तो इंसान हैं जो एक दूसरे से मांग कर अपनी प्यास बुझा सकते हैं, लेकिन उन बेजुबान जानवरों के बारे में सोचिए जिनका इस गर्मी में प्यास से बुरा हाल हो जाता है और वो किसी से मांग भी नहीं सकते। गाइस कृपया करके अपने घरों की छत पर या घर के बाहर इन बेजुबान जानवरों के लिए पानी ज़रूर रख दिया करिए। गाइस गर्मी में इन बेजुबान जानवरों की थोड़ी सी दया दिखाइए और इन बेजुबान जानवरों को सपोर्ट करिए। तब तक के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलते हैं अगली वीडियो में।